दोस्तों आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ आरसी फायर ट्रक, जिसके साथ मैं करूंगा कुछ एक्सपेरिमेंट। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनु, आप देख रहे हैं पीपल व्यू। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हमको मिलती है एक रिचार्जेबल बैटरी जिसकी कैपेसिटी है 300 mAh। साथ ही हमें मिलती है ये चार्जिंग केबल जिसे हम अपने लैपटॉप पे लगाकर बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। इसके साथ में आता है ये रिमोट कंट्रोल सेट जिसकी रेंज है 2.4 GHz और मिलती है ये एक बोतल भी जिसमें हम पानी भरकर इसके टैंकर को फिल कर सकते हैं। और ये है हमारा आरसी फायर ट्रक। दोस्तों क्वालिटी वाइज प्रोडक्ट ओके हैं, तो जल्दी से चारों तरफ से इसका एक लुक ले लेते हैं और साथ ही करते हैं इसकी टेस्टिंग भी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो पे एक लाइक तो जरूर कर दीजिए, और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आने वाली ही कुछ ऐसी ही इंटरेस्टिंग टॉयज अनबॉक्सिंग। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।